Hello my dear students, welcome to video lecture series on AMVI mains examination, a complete guide. So we are dealing with section A, module number 4, that is hydraulics. In the earlier lecture we have completed the fluids, the concept of the fluid, properties of the fluid, then classification of the fluid. In the last lecture we have covered the Pascal's law from the fluid statics, and in this lecture we are going to deal with the hydrostatic law. So welcome to lecture number 9. So at the end of this lecture you are able to answer the following type of the questions. Question number 1, a surface layer where pressure is same at all points is called isotropic surface, isochoric surface, isobaric surface, none of these. Question 2, from hydrostatic law, rate of increase of pressure in vertical downward direction is equal to weight, mass density, bulk modulus, weight density. Question number 3, for incompressible fluid, pressure varies dash with the height, linearly, non-linearly, exponentially, both B and C. Question number 4, for compressible fluid, pressure varies with height, linearly, non-linearly, exponentially, none of these. So answer to these questions will be discussed at the end of this lecture. So let's start with the lecture. So hydrostatic law, which will give the relation between pressure and the height. So what is the statement? The rate of increase of pressure in vertical downward direction is equal to the weight density, that is the specific weight of the fluid. So this is the fundamental equation relating pressure density and the vertical distance, and it can be established by considering the equilibrium of an imaginary cylindrical element in a body of a fluid at rest. So here we have considered a cylindrical element, okay, of the fluid which is at rest. For this we have considered datum at the bottom side. So whatever distance we are calculating from the datum. Okay, so the considered cylindrical element is at a distance of y from the datum. Okay, so let's see what are the parameters for that fluid element. So cylindrical element has cross section area as a dA and height of dy. So now we will see which forces are acting on the fluid element. So from the bottom side, on face AB the pressure P is acting, so its force will be pressure into the area dA. Then from the upper side, the force P plus dabba P by dabba Y into dy is acting. Okay, so how that is acting in vertical or downward direction? Ye dekhiye, yahan pe pressure vertical upward direction mein hai, yahan pe pressure vertical downward direction mein. To aisa kyun hai? Because the pressure is a compressive क्वांटिटी. ओके, मतलब कॉम्प्रेसिव नेचर में वो एक्ट करता है प्रेशर जो भी. ओके, सो कौन से प्रेशर एक्ट होते हैं? सो फर्स्ट वन इज द प्रेशर एक्टिंग ऑन द बॉटम फेस ए बी, दैट इज प्रेशर इनटू द एरिया डी ए, ओके, विच इज एक्टिंग इन अपवर्ड डायरेक्शन. सो सेकेंड फोर्स है प्रेशर एक्टिंग ऑन टॉप फेस, दैट इज सी डी. सी डी पे कितना प्रेशर एक्ट हो रहा है? जो भी ये प्रेशर यहाँ पे आ रहा था वो बढ़ते बढ़ते उसमें कुछ प्रेशर ग्रेडियंट आया,
for a distance of dy. So we have considered it as plus. I'm saying that we have considered it as plus dabba p by dabba y into dy. Okay, अभी ये हमने सिर्फ कंसिडर किया, तो ये कंसिडरेशन सही है या गलत है ये डेरिवेशन खत्म होने के बाद पता चलेगा. ओके, सो दूसरा प्रेशर है ऑन सी डी, पी प्लस डाबा पी बाय डाबा वाई इन टू डी वाई मल्टीप्लाई बाय डी ए विच इज एक्टिंग इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन. थर्ड, वेट ऑफ द फ्लूड एलिमेंट. ऑब्वियस है, एक फ्लूड एलिमेंट है तो उसका खुद का वेट होगा. तो वेट क्या होता है? स्पेसिफिक वेट इन टू वॉल्यूम, क्योंकि हमने स्पेसिफिक वेट का डेफिनेशन पढ़ा था, दैट इज वेट ऑफ द फ्लूड डिवाइडेड बाय वॉल्यूम. ओके, तो उसके हिसाब से वेट ऑफ द फ्लूड एलिमेंट क्या हुआ? स्पेसिफिक वेट गामा और स्मॉल डब्ल्यू इन टू वॉल्यूम डी वी. सो इट इज स्मॉल डब्ल्यू डी ए इंटू डी वाई. डी ए इज एरिया, डी वाई इज द हाइट ऑफ दैट फ्लूड एलिमेंट. तो वॉल्यूम कितना बना? डी ए इंटू डी वाई. टोटल वेट ऑफ द फ्लूड एलिमेंट कितना बना? स्पेसिफिक वेट स्मॉल डब्ल्यू इंटू वॉल्यूम डी ए इंटू डी वाई. तो वॉल्यूम कितना है? डी ए इंटू डी वाई. तो वेट कितना बना? स्मॉल डब्ल्यू डी ए इंटू डी वाई. सो दीज आर द थ्री फोर्सेस. ओके, तो ये हो गया अपवर्ड डायरेक्शन, डाउनवर्ड डायरेक्शन. ओके, ए बी सी डी पे एक्ट हो रहा है, तो ए सी और बी डी पे भी एक्ट होता होगा कुछ फोर्स. बट जो भी ए सी और बी डी पे एक्ट हो रहा है वो इक्वल इन मैग्नीट्यूड है बट अपोजिट इन डायरेक्शन, तो वो कैंसल आउट होता है. तो यहाँ पे प्रेशर फोर्सेस ऑन ए सी एंड बी डी आर इक्वल एंड अपोजिट, सो दे आर गेटिंग कैंसल आउट. सो बच्चे कितने? तीन फोर्सेस. ओके, एक है ए बी पे, एक है सी डी पे, और एक फ्लूड एलिमेंट का खुद का वेट. तो ऑब्वियस है, दिस इज द फ्लूड एलिमेंट which is imaginary and we have considered this fluid element in equilibrium. So to keep this fluid element in equilibrium, what should we do? For the element to be in equilibrium, the sum of the downward forces on the element must be equal to the upward forces. Jo bhi forces downward ya upward direction mein yahan pe lag rahe hai wahan pe humko balance karne padenge. Okay, तो इसके लिए साइन कन्वेंशन हम देते हैं. जो भी ऊपर जा रहा है उसे हम प्लस कंसीडर करते हैं, जो भी नीचे आ रहा है उसे हम माइनस कंसीडर करते हैं. प्लस फॉर अपवर्ड डायरेक्शन, माइनस फॉर डाउनवर्ड डायरेक्शन. सो इट इज अ साइन कन्वेंशन. तो ऊपर क्या जा रहा है? ए बी से फोर्स जो लग रहा है वो ऊपर जा रहा है, सी डी पे जो भी फोर्स लग रहा है वो नीचे जा रहा है, और जो भी वेट है वो भी नीचे जा रहा है. ओके, तो यहाँ पे ऐसा देखना पड़ेगा, पी डी ए माइनस इन ब्रैकेट पी प्लस डाबा पी बाय डाबा वाई डी वाई इन टू डी ए माइनस स्मॉल डब्ल्यू डी ए डी वाई. जो जो भी ऊपर जा रहा था फोर्स वो हमने यहाँ पे प्लस कंसिडर किया, जो भी नीचे आ रहा है उसको हमने माइनस कंसिडर किया. इज इक्वल टू जीरो बिकॉज वी हैव टू कीप दैट फ्लूड एलिमेंट इन द इक्विलिब्रियम. ओके, तो अब यहाँ पे देखिए, हमने ब्रैकेट वहां पे सॉल्व किया. ब्रैकेट सॉल्व करने के बाद यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको? पी डी ए माइनस पी डी ए माइनस डाबा पी बाय डाबा वाई डी ए इंटू डी वाई माइनस स्मॉल डब्ल्यू डी ए इंटू डी वाई इज इक्वल टू जीरो. सिंपल मैथमेटिकल इक्वेशन है यहाँ पे. ओके, तो पी डी ए पी डी ए विल गेट कैंसल, तो बचा क्या? माइनस डाबा पी बाय डाबा वाई डी ए डी वाई इज इक्वल टू स्मॉल डब्ल्यू डी ए डी वाई. स्मॉल डब्ल्यू डी ए डी वाई राइट साइड में गया इसलिए वो पॉजिटिव बना. ओके, तो यहाँ पे देखिए डी ए डी वाई एल एच एस पे भी है, डी ए डी वाई आर एच एस पे, तो वो भी कैंसिल हो जाएगा. तो बचा क्या? माइनस डाबा पी बाय डाबा वाई इज इक्वल टू स्मॉल डब्ल्यू. ओके, एरो लिख के मैंने यहाँ पे लिखा है माइनस डी पी बाय डी वाई इज इक्वल टू स्मॉल डब्ल्यू. तो ऐसा क्यों लिखा है? पहले था पार्शियल डिफ्रेंशिएशन, मैंने उसको एग्जैक्ट डिफ्रेंशिएशन क्यों बनाया? क्योंकि जो भी प्रेशर वेरिएशन है वो सिर्फ एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के साथ है, एक पर्टिकुलर पैरामीटर के साथ वो वेरी हो रहा है, दैट इज वाई. तो हमें पता है, फिक्स्ड पता है कि प्रेशर जो है सिर्फ वाई के साथ वेरी हो रहा है, इसीलिए पार्शियल डिफरेंशिएशन कैन बी कन्वर्टेड इनटू द एग्जैक्ट डिफरेंशिएशन. सो आई हैव रिटन हियर माइनस डाबा पी बाय डाबा वाई एज माइनस डी पी बाय डी वाई. यहाँ पे उसका एक
रीजन लिखा है, सिंस वी आर कंसिडरिंग वेरिएशन ऑफ द प्रेशर इन वाई डायरेक्शन ओनली, द डिफरेंशियल डाबा पी बाय डाबा वाई बिकम्स एग्जैक्ट डिफरेंशियल, दैट इज डी पी बाय डी वाई. ओके, सो दिस इज द मैथमेटिकल इक्वेशन विच इज गिविंग द हाइड्रोस्टैटिक लॉ. ओके, माइनस डी पी बाय डी वाई इज इक्वल टू डब्ल्यू. तो यहाँ पे हमने डैटम बॉटम में कंसिडर किया. ओके, तो जैसे हम ऊपर ऊपर जाएंगे वैसे वहाँ पे निगेटिव प्रेशर ग्रेडियंट क्रिएट होता है. अगर हमने डैटम ऊपर कंसिडर किया होगा, ओके, और वहाँ से नीचे नीचे अगर आते हैं तो प्रेशर बढ़ता जाता है. सो देर विल बी अ पॉजिटिव प्रेशर ग्रेडियंट विच इज हैविंग अ मैग्नीट्यूड ऑफ स्पेसिफिक वेट और वेट डेंसिटी. सो हाइड्रोस्टैटिक लॉ, इट इज द फंडामेंटल इक्वेशन ऑफ द फ्लूइड स्टैटिक. तो वो कौन सा इक्वेशन है? एक है माइनस डी पी बाय डी वाई इज इक्वल टू स्मॉल डब्ल्यू व्हेन वी विल कंसिडर इन अपवर्ड डायरेक्शन. ओके, मतलब डैटम बॉटम पे है. और दूसरा है डी पी बाय डी वाई इज इक्वल टू स्मॉल डब्ल्यू इफ वी हैव कंसिडर द डैटम एट अपवर्ड साइड और हम ऊपर से नीचे आ रहे. ओके, तो ये सिंपल है. जैसे जैसे हम जमीन से ऊपर ऊपर जाते हैं, ओके, माउंटेन्स वगैरह पे जाते हैं, तो वहाँ पे प्रेशर कम कम होते जाता है. यही है हाइड्रोस्टैटिक लॉ. ओके, सो यहाँ पे कंक्लूजन्स क्या क्या है, बहुत सारे कंक्लूजन्स यहाँ पे लिखा है और इसी कंक्लूजन को हमको पढ़ना है अच्छे से, क्योंकि आरटीओ में इसी एक जो भी कंक्लूजन यहाँ पे दिखा रहा है, ओके, इसमें से ही कुछ वेरिएशन करके वहाँ पे क्वेश्चन बन सकता है. ओके, सो कंक्लूजन क्या क्या है? फर्स्ट, इट इंडिकेट्स दैट अ नेगेटिव प्रेशर ग्रेडियंट एग्जिस्ट अपवर्ड अलोंग एनी वर्टिकल डायरेक्शन. इसीलिए वो वहाँ पे जो माइनस डी पी बाई डी वाई इज इक्वल टू स्मॉल डब्ल्यू दिया है, उसका मतलब है निगेटिव प्रेशर ग्रेडियंट है जब हम अपवर्ड डायरेक्शन लेते हैं. ओके, दूसरा क्या है? दस प्रेशर डिक्रीज इन अपवर्ड डायरेक्शन, ओके, एंड इंक्रीजेस इन डाउनवर्ड डायरेक्शन. निगेटिव प्रेशर ग्रेडियंट क्रिएट होता है जब हम ऊपर जाते हैं, इसीलिए प्रेशर वहां पे डिक्रीज होता है. और पॉजिटिव प्रेशर ग्रेडियंट क्रिएट होता है जब हम नीचे आते हैं, इसलिए वहां पर प्रेशर बढ़ते जाता है. ओके, सो प्रेशर डिक्रीजेस इन अपवर्ड डायरेक्शन एंड इंक्रीजेस इन डाउनवर्ड डायरेक्शन विथ अ मैग्नीट्यूड इक्वल टू द स्पेसिफिक वेट. ओके, वो इक्वेशन से हमको पता चल जाता है. ओके, तो सेकेंड क्या है यहाँ पे? इफ डी वाई इज इक्वल टू जीरो, ओके, यहाँ पे जो भी माइनस डाबा पी बाय डाबा वाई है या डी पी बाय डी वाई इज इक्वल टू स्मॉल डब्ल्यू है, तो यहाँ पे मैंने डी वाई इस तरफ लेके गया. तो अगर यहाँ पे डी वाई जो है, इफ इट इज बिकमिंग जीरो, डी पी विल ऑल्सो बिकम जीरो. अच्छे से याद रखना यहाँ पे, डी वाई अगर जीरो बनता है तो डी पी भी जीरो बनता है. डी वाई मतलब क्या है? चेंज इन द एलिवेशन. ओके, अगर वो जीरो बनता है इसका मतलब क्या है? देर इज नो चेंज इन द एलिवेशन. सब जो भी पॉइंट्स है जहां पे हमको प्रेशर निकालना है, ऑल दोज पॉइंट्स आर इक्वल डिस्टेंस फ्रॉम द डैटम. ओके, तो यहाँ पे डी वाई जब जीरो बनता है तो डी पी भी जीरो बनता है. इसका मतलब क्या है? देर इज नो प्रेशर वेरिएशन. जो भी प्रेशर है वो सब पॉइंट्स पे सेम है. यहाँ पे लिखा है इफ डी वाई इज इक्वल टू जीरो, डी पी इज इक्वल टू जीरो, मीन्स द प्रेशर इंटेंसिटी रिमेन्स सेम इफ देर इज नो चेंज इन द एलिवेशन इरिस्पेक्टिव ऑफ द शेप ऑफ द कंटेनर. दैट इज ऑल्सो नोन एज हाइड्रोस्टैटिक पैराडॉक्स. मतलब अलग अलग टाइप के शेप के कंटेनर अगर हमने लिए और उसमें वाटर फिल किया, लेकिन जो भी वाटर फिल किया उसका एक डिस्टेंस हमने मेंटेन किया. ओके, समझो वो वाटर का लेवल है या एलिवेशन है h इज इक्वल टू 10 सेंटीमीटर. ओके, सब जगह पे 10 सेंटीमीटर. ओके, तो शेप ऑफ द कंटेनर कैसे कैसा है? एक में रेक्टेंगल है, एक में स्क्वायर है, एक में इलिप्टिकल है, एक में स्फेरिकल है, ओके, एक में ट्रायंगुलर है. ये सब होने के बाद भी यहाँ पे ज्योमेट्री अलग अलग है, लेकिन जो भी फ्लूड है वो सेम है और उसका जो भी एलिवेशन है दैट इज ऑल्सो सेम.
तो यहाँ पे एलिवेशन में चेंज नहीं हो रहा है, तो ऑब्वियस है प्रेशर में भी चेंज नहीं होना चाहिए। तो जो भी फ्लूड प्रेशर एक्ट करवाता है इन चारों कंटेनर में, तो वहाँ पे वो प्रेशर सेम होगा। ओके मींस इरिस्पेक्टिव ऑफ द शेप ऑफ द कंटेनर, द प्रेशर इंटेंसिटी रिमेन्स सेम इफ देर इज नो चेंज इन द एलिवेशन, दैट इज नोन एज हाइड्रोस्टैटिक पैराडॉक्स। सो द प्रेशर विल बी कॉन्स्टेंट एवरीवेयर और द सेम लेवल सरफेस इन अ कंटिन्यूअस बॉडी ऑफ अ स्टैटिक फ्लूड। ओके तो जहाँ जहाँ पे जो सरफेस रहता है, जहाँ पे इक्वल प्रेशर रहता है, तो उस सरफेस को हम बोलते हैं आइसो बारिक सरफेस और इक्वी पोटेंशियल सरफेस। अ सरफेस लेयर वेर द प्रेशर इज द सेम एट ऑल पॉइंट्स इज कॉल्ड एन आइसोबारिक सरफेस और इक्वी पोटेंशियल सरफेस। आइसो मीन्स सेम, बार जो है दैट इज द यूनिट ऑफ द प्रेशर, इसीलिए उसे बोलते हैं आइसोबारिक, क्योंकि प्रेशर वहाँ पे सेम है। ओके इक्वी पोटेंशियल क्यों बोला है यहाँ पे, देखिए जो भी फ्लूड में फ्लो होने के लिए पोटेंशियल लगता है दैट इज द प्रेशर। ओके फ्लूड ऑलवेज फ्लोज फ्रॉम हाई प्रेशर टू लो प्रेशर, तो यहाँ पे पोटेंशियल क्या है, यहाँ पे पोटेंशियल है द डिफरेंस इन द प्रेशर। ओके तो यहाँ पे जो भी प्रेशर है, जो भी पोटेंशियल है, वो सेम है सब सरफेस पे, तो इसीलिए इसको इक्विपोटेंशियल सरफेस भी बोलते हैं। किसे बोलते हैं, जिस सरफेस पे प्रेशर एक सेम रहता है एट ऑल पॉइंट्स, दैट सरफेस इज नोन एज आइसोबारिक सरफेस और इक्विपोटेंशियल सरफेस। ओके तो ये इक्विपोटेंशियल सरफेस इट इज ऑलवेज हॉरिजॉन्टल प्लेन्स। ओके तो हॉरिजॉन्टल प्लेन्स मतलब एग्जाम्पल लेना है तो कैसे लेंगे, फ्री सरफेस, जो भी वाटर का फ्री सरफेस रहता है, वाटर के फ्री सरफेस के नीचे सब वाटर्स रहता है और उसके ऊपर एयर रहता है, तो वो सेपरेट करता है एयर एंड वाटर को, तो जो भी वो फ्री सरफेस है उसी को हम हॉरिजॉन्टल प्लेन कह सकते हैं या इक्विपोटेंशियल सरफेस भी कह सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे प्रेशर सब पॉइंट्स पे सेम है, क्योंकि सब पॉइंट्स एक डेटम से इक्वल डिस्टेंस पे, देर इज नो चेंज इन द एलिवेशन, सो देर इज नो चेंज इन द प्रेशर। सो डी पी बाय डी वाई इज इक्वल टू स्मॉल डब्ल्यू इफ वी विल कंसिडर इन अप डाउनवर्ड डायरेक्शन, मतलब अपवर्ड जो भी ऊपर है वहां पे हमने डेटम कंसिडर किया, वहां से हम नीचे आ रहे, तो डी पी बाय डी वाई इज इक्वल टू डब्ल्यू, सो देर विल बी अ पॉजिटिव प्रेशर ग्रेडियंट व्हेन वी विल कम डाउन। ओके तो डी पी इज इक्वल टू स्मॉल डब्ल्यू इंटू डी वाई, सिर्फ अरेंजमेंट की है, बट वी नो दैट स्मॉल डब्ल्यू इज इक्वल टू रो इंटू जी, स्पेसिफिक वेट इज इक्वल टू रो इंटू जी, तो वहां पे हमने पुट किया रो इंटू जी, डी वाई जो था वैसे कि वैसे वहां पे लिख दिया। सो हमने इसको अभी इंटीग्रेट किया है। ओके प्रेशर कुछ ना कुछ वैरी हो रहा है, तो मुझे एक पर्टिकुलर पॉइंट पे प्रेशर चाहिए, कहाँ पे, जहाँ पे हाइट एच हो, तो यहाँ पे प्रेशर कितना वैरी हो रहा है, जीरो टू पी, तो हाइट कितना वैरी होगा, जीरो टू एच। सो इंटीग्रेशन करने के बाद हमको ये मिलेगा पी इज इक्वल टू रो इंटू जी इंटू एच। ओके रो इंटू जी इंटीग्रेशन के बाहर कैसे आया, बिकॉज फॉर इनकॉम्प्रेसिबल फ्लो रो इज ऑलवेज अ कॉन्स्टेंट, तो कॉन्स्टेंट इंटीग्रेशन के बाहर आ सकता है, तो पी इज इक्वल टू रो इंटू जी इंटू एच। ओके तो अभी देखिए रो और जी दोनों भी कॉन्स्टेंट है यहाँ पे, बिकॉज वी हैव कंसिडर्ड इनकॉम्प्रेसिबल फ्लो, रो जी कॉन्स्टेंट है। ओके तो हम इसको बोल सकते हैं कि दैट इज प्रोपोर्शनैलिटी कॉन्स्टेंट, अगर हमने ये निकाल दिया रो जी, तो पी विल बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एच, पी विल बी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एच। सो फॉर इनकॉम्प्रेसिबल फ्लो प्रेशर वैरीज लीनियरली विद द हाइट, सो दिस इज द कंक्लूजन, जो भी इनकॉम्प्रेसिबल फ्लूड होता है, इनकॉम्प्रेसिबल फ्लो वहाँ होता है, वहाँ पे जो भी डेंसिटी रहता है दैट इज ऑलवेज कॉन्स्टेंट, सो इन दैट केस द प्रेशर वैरीज लीनियरली विद द हाइट इन अ स्टैटिक फ्लूड। ओके अभी और एक देखते हैं, नाउ वी विल कंसिडर द कॉम्प्रेसिबल फ्लूड लाइक एयर या एनी टाइप ऑफ गैस, सो डी पी बाय डी वाई इज इक्वल टू स्मॉल डब्ल्यू इफ वी विल कम इन डाउनवर्ड डायरेक्शन,
तो ऊपर हमारा डाटम है, वहाँ से हमको नीचे आना है, सेम कंडीशन जैसे पहला था वैसे ही। ओके, अगेन डी पी इज इक्वल टू स्मॉल डब्ल्यू डी वाई, स्मॉल डब्ल्यू की जगह पे रो जी पुट किया, सो इट इज़ रो जी इंटू डी वाई। अगेन वी हैव इंटीग्रेटेड ओवर द लिमिट 0 to P, एंड जहाँ पे डी वाई है वो चेंज हो रहा है ओवर द लिमिट 0 to H। फॉर गैसेस वी नो पी वी इज इक्वल टू एम आर टी, पी वी इज इक्वल टू एम आर टी। वी को राइट साइड में लेके गए तो वहां पे बढ़ेगा एम बाय वी, दैट इज नथिंग बट रो, तो इसलिए यहाँ पे लिखा है पी इज इक्वल टू रो आर टी, पी इज इक्वल टू रो आर टी। ओके, तो रो क्या बना यहाँ से, रो बना पी अपॉन आर टी, एंड फॉर कॉम्प्रेसिबल फ्लो वी नो दैट रो इज नॉट कॉन्स्टेंट। ओके, तो जब हम इसको इंटीग्रेट करेंगे ओवर द लिमिट 0 to P एल एच एस एंड आर एच एस ओवर द लिमिट 0 to H, वी गेट द इंटीग्रेशन लाइक दिस। ओके, तो यहाँ पे प्रेशर यहाँ पे भी है और यहाँ पे वेरिएशन हो रहा है, तो इस प्रेशर को हम यहाँ पे लेके गए एल एच एस में लेके गए, तो 1/P डी पी इज इक्वल टू 0 to H जी अपॉन आर टी इंटू डी वाई। तो 1/P का इंटीग्रेशन क्या बनेगा, एल एन ऑफ पी। ओके, अगर हमने उसका लिमिट भी पुट किया तो ये ऐसा आएगा, एल एन ऑफ पी इज इक्वल टू इंटीग्रेशन ऑफ जी अपॉन आर टी डी वाई ओवर द लिमिट 0 to H। ओके, अगर यहाँ पे हमने इसका इंटीग्रेशन किया, ओके इंटीग्रेशन क्या आएगा, इंटीग्रेशन आएगा जी अपॉन आर टी डी वाई का इंटीग्रेशन आएगा एच, क्योंकि हमने यहाँ पे वैल्यू पुट किया है एच और जीरो का, तो यहाँ पे आएगा जी अपॉन आर टी इंटू एच। ओके, तो ये एल एन इस साइड है, अगर एल एन हमको हटाना होगा तो जो भी इसका एक्सपोनेंशियल लेना पड़ेगा, सो इट विल बी पी इज इक्वल टू एक्सपोनेंशियल ऑफ जी अपॉन आर टी इंटू एच। ओके, तो फॉर अ स्पेसिफिक कंडीशन जी अपॉन आर टी को हम कॉन्स्टेंट कंसिडर करेंगे, तो पी इज द फंक्शन ऑफ एच, बट कैसे, पी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एक्सपोनेंशियल एच, दैट इज फॉर द कॉम्प्रेसिबल फ्लो प्रेशर वैरीज एक्सपोनेंशियली विद द हाइट, सो दिस इज सेकेंड कंक्लूजन। अगर फ्लो चेंज होता है, फ्लूड चेंज होता है इनकॉम्प्रेसिबल से कॉम्प्रेसिबल या कॉम्प्रेसिबल से इनकॉम्प्रेसिबल, तो प्रेशर और हाइट का रिलेशन कैसे चेंज होता है यहाँ पे हमने दिखा दिया। सो फॉर इनकॉम्प्रेसिबल फ्लो प्रेशर वैरीज लीनियरली विद द हाइट, एंड फॉर कॉम्प्रेसिबल फ्लो प्रेशर वैरीज एक्सपोनेंशियली विद हाइट। सो लेट अस टेक वन स्मॉल एग्जाम्पल, इन विच केस द प्रेशर इज मोर, ऐसा एक क्वेश्चन दिया है, और यहाँ पे ऐसे अलग अलग कंटेनर दिए हैं जिनका अंदर फ्लूड है, कंसिडर करते हैं अभी वाटर फ्लूड है, और जिसका हाइट सब में सेम है एच है, मतलब जो भी वाटर का एलिवेशन है दैट इज कॉन्स्टेंट फॉर ऑल द कंटेनर्स ऑफ डिफरेंट शेप। ओके, तो यहाँ पे एच हाइट पे वाटर यहाँ पे फील किया हुआ, एक है ट्रेपेजॉइडल शेप है, एक में सिलिंड्रिकल है, एक में एलिप्टिकल है, एक में ट्रायंगुलर शेप है, तो इन विच केस द प्रेशर इज मोर, ऐसा क्वेश्चन है। तो हमने हाइड्रोस्टैटिक पैराडॉक्स पढ़ा है कि अगर स्टैटिक फ्लूड है और उसके अंदर फ्लूड का एलिवेशन में चेंज नहीं हो रहा है, फ्लूड सेम एलिवेशन पे है, तो वहाँ पे प्रेशर में भी चेंजेस नहीं होंगे, मतलब लेस मोर ऐसा कुछ नहीं होगा, जो भी प्रेशर होंगे वो सब सेम रहेंगे। सो इन दिस केस पी ए इज इक्वल टू पी बी इज इक्वल टू पी सी इज इक्वल टू पी डी फ्रॉम द हाइड्रोस्टैटिक पैराडॉक्स, क्योंकि यहाँ पे जो भी फ्लूड भरा हुआ है उसका एलिवेशन सब में सेम है एच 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 एच, इसलिए उसमें प्रेशर भी सेम रहेगा। सो आंसर इज पी ए इज इक्वल टू पी बी इज इक्वल टू पी सी इज इक्वल टू पी डी। सो वी आर एट द एंड ऑफ द लेक्चर, सो वी हैव टू आंसर दीज क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर वन, अ सरफेस लेयर वेयर प्रेशर इज सेम एट ऑल पॉइंट्स इज कॉल्ड, प्रेशर सेम है तो वो सरफेस को क्या बोलते हैं, आइसोट्रॉपिक, आइसोखोरिक, आइसोबारिक या नन ऑफ दिस। तो हमने पढ़ा था आइसोबारिक सरफेस, तो इसका आंसर है सी। ओके, उसके बाद क्वेश्चन टू,
from the hydrostatic law, rate of increase of pressure in vertical downward direction is equal to weight, mass density, bulk modulus, weight density. हमने एक इक्वेशन पढ़ा था, dp by dy is equal to small w, and that small w is the symbol for weight density. तो ये डायरेक्टली स्टेटमेंट है हाइड्रोस्टैटिक लॉ का, इसलिए इसका आंसर है ऑप्शन डी. देन फॉर क्वेश्चन नंबर 3, फॉर इनकॉम्प्रेसिबल फ्लूड द प्रेशर वैरीज डैश विद द हाइट. तो अभी हमने देखा जब इनकॉम्प्रेसिबल फ्लूड रहता है, रो इज ऑलवेज कॉन्स्टेंट. ओके, तो जब हमने उसको इंटीग्रेट करने के बाद हमको पता चला पी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एच, तो वो लीनियर प्रोपोर्शन में, इसलिए क्वेश्चन 3 का आंसर बनता है लीनियरली. क्वेश्चन 4, फॉर कॉम्प्रेसिबल फ्लूड प्रेशर वैरीज डैश विद द हाइट, लीनियरली, नॉन लीनियरली, एक्सपोनेंशियली, नन ऑफ दिस. ओके, सो जैसे इनकॉम्प्रेसिबल फ्लूड के लिए पढ़ा, वैसे ही हमने कॉम्प्रेसिबल फ्लूड के लिए पढ़ा, और वहां पे प्रेशर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एक्सपोनेंशियल ऑफ एच आया था. ओके, मींस जो भी वेरिएशन हो रहा है दैट इज एक्सपोनेंशियल. सो ऑप्शन नंबर सी इज करेक्ट फॉर द क्वेश्चन नंबर 4. सो ऐसे ही आपको क्वेश्चन के आंसर देना पड़ेगा. ओके, जो भी क्वेश्चन आते हैं दैट इज बेसिक क्वेश्चन, जो भी कॉन्सेप्ट्स रहते हैं उसके ऊपर वो बेस रहते हैं, इसीलिए आपको कॉन्सेप्ट्स बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, और उसके जो भी कंक्लूजन्स रहते हैं. ओके, एक टॉपिक पढ़ने के बाद हम उससे कुछ कंक्लूजन्स निकालते हैं, वो भी आपको अच्छे से याद रहनी चाहिए एज एन आउटपुट. ओके, तो उससे आपको आसानी होगी क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए. सो इफ यू लाइक द लेक्चर, प्लीज लाइक एंड शेयर आवर फेसबुक पेज एंड सब्सक्राइब टू आवर यूट्यूब चैनल. ओके, सो वी विल मीट इन द नेक्स्ट लेक्चर विद द न्यू टॉपिक. टिल देन, स्टडी फॉर योर एग्जाम. थैंक यू वेरी मच.